देखिए, एक ट्रेन के अंदर दो लोको पायलट होते हैं जो कि ट्रेन के इंजन को कंट्रोल करते हैं। इन केस अगर एक लोको पायलट बेहोश हो जाए तो दूसरा लोको पायलट इंजन को कंट्रोल करता है। लेकिन क्या हो अगर दोनों लोको पायलट एक ही समय पर सो जाएं या फिर बेहोश हो जाएं, तो क्या चलती ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाएगा या फिर ट्रेन रुकेगी ही नहीं? ये बताने से पहले अगर आप भी चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। देखिए, जब भी लोको पायलट ट्रेन को चलाता है तो उसमें जॉयस्टिक की तरह एक पैनल लगा होता है जिससे लोको पायलट ट्रेन के इंजन को कंट्रोल करता है। अगर 1.5 से 2 मिनट तक उस पैनल में कोई भी मूवमेंट नहीं होती है तो इंजन अपने आप स्लो होने लगता है और ट्रेन में ब्रेक लग जाती है। बाकी आपने भी कभी लोकल ट्रेन में ट्रैवल किया है? हमें कमेंट करके जरूर बताएं।